अत्यधिक धूप में रामू अपने सूखे खेत में कड़ी मेहनत करता है। पसीने से उसके कपड़े चिपक जाते हैं। उसका चेहरा गंभीर, दृढ़ संकल्प से भरा होता है। सूखी धरती पर दरारें मकड़ी के जाले की तरह फैल गईं, जो रामू की आजीविका पर सूखे की निर्दयी पकड़ का एक कठोर प्रमाण है। रामू की बेताब निगाहें बेबादल आसमान की ओर उठती हैं। एक मौन प्रार्थना विशाल, उदासीन विस्तार में गूंजती है। चिलचिलाती धूप में रामू निर्माण स्थल पर भारी पत्थर उठाता है। उसका शरीर पसीने से चमक रहा है। थकान उसके चेहरे पर गहरी लकीरें उकेरती है, जो उसके परिवार के लिए प्रदान करने के लिए उसके अथक परिश्रम की एक स्पष्ट याद दिलाती है। रात ढलती है और रामू एक छोटे से कमरे में एक तंग जगह ढूंढता है। अन्य थके हुए मजदूरों के साथ सन्नाटे को साझा करता है। जीवनदायिनी वर्षा के तहत रामू अपने खेत में बीज बोता है। उसकी हरकतें लयबद्ध और आशावादी हैं। एक हरा भरा जीवंत हरा मैदान को ढकता है, जो प्रकृति के वादे और रामू के मेहनती श्रम का प्रमाण है। रामू अपनी पत्नी और बच्चों के साथ मुस्कान और श्रम साझा करता है। साथ मिलकर वे आत्मनिर्भरता के भविष्य की ओर काम करते हैं।